इस ड्रेनेज रूम से काफी देर से कुछ अजीब आवाज सुनाई दे रही थी, तो इसी के जांच करने के लिए ये लोग कुछ खाना रख देते और कैमरा सेट कर देते और फिर अंधेरे में एक आग चमकते हुए दिखाई देती है। फिर एक ज़ॉम्बी की तरह दिखने वाली डॉगी निकल के आती है। ये डॉगी काफी भूखी थी, इसलिए तुरंत खाना खाने लगती है और ये अपनी प्यास बुझाने के लिए ड्रेनेज का गंदा पानी भी पीने लगती है, क्योंकि इस डॉगी की बहुत ज्यादा हालत खराब थी। इसके लिए भले लोग तुरंत इसे हॉस्पिटल लेके जाते। आसपास के एरिया में लोगों से पूछने पे पता चलता है कि एक औरत की डॉगी काफी दिनों पहले गुम हो गई थी और काफी दिनों के बाद अपने डॉगी को पाने के बाद औरत भी रो पड़ी।